इस्तग़फ़ार को बढ़ा दो, बहुत ज़्यादा बढ़ा दो, कसरत इस्तग़फ़ार करो। अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबु इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबु इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबु इलैह। वेरी सिंपल। ये मत सोचो मेरी जिंदगी में मसाइल क्या है, डीमोटिवेशन को हावी ना होने दो। बस एक बार ज़हन से निकाल दो कि मुझे कोई मसला नहीं है और इस्तग़फ़ार करो। ऐ अल्लाह मेरी गलती है, मेरी गलती है, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबु इलैह, अस्तग़फ़िरुल्लाह तूबु इलैह। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कसरत इस्तग़फ़ार करता है अल्लाह ताला उसके लिए रिलीफ ज़रूर निकालता है और उसे वहाँ से देता है कि उसका गुमान भी नहीं चाहता।